ये मैंने याद किया अभी थोड़ी देर हुई है तो आप लोग वैसे लगा देना अपनी स्टोरी पे बैकग्राउंड में म्यूजिक हटा देना बाकी तो फिर से वही जगह फिर से वही वही मैं और फिर से आप आ गए हम ऑफिस पे आने जा रहे हैं हमारी ऑफिस पे आने काम चालू कर देते हैं बिस्मिल्लाह बोल के चलो भी हम नवाड़ मारी अमुक पार्सल आ गए पाछक हमारे डॉक्टर तो यहाँ तो से रोट तो खत्म है तो जाए देखते हैं क्या देते हैं फिर करेंगे हम आए थे अभी राजपार्क में तो एक डॉक्टर का माल है तो माल सामने दिया है डॉक्टर शाम को खुलते है तो बिल ऐसे नीचे से जाने देना पड़ता है सटर के नीचे से अभी हम जाएंगे गोकुल नगर अब तो यहाँ से निकलते हैं गाड़ी हमारी लेके जाए आज निकले है

અને ભાઈ એ સે લીચ પૂરે મેં ખડા રહે કે વિડિયો બના રહે કે ભાઈ તમને ખબર હે જ ને амબોત ખતરનાક આદમી બની ગયા હી કોન હે યે લોગ કહા સે આતે હે યે અરે યાર માર્કેટ મેં જો હો તમે ઉભી સેરી મેં માર્કેટ હે તો અભી હમ યહા સે નીકલે હમારી ગાડી હે તો લેકે નીકલે મેં જાન ગયા એક ઓર જગહ પે લાલવાડી મેં તો ચલો ઓ ہمارا બધી ઠેકાણે નામ હાલ દેવા ગયા ને ખતમ કામ કરી નાઈકો ને હમ યહા સે નિકલ રહે હે ઓપીસે આપકો બોલાતે ના दुकान पुत्र ने कुछ काम तो पकड़ा ही देंगे तो हाल के चढ़ते हैं हर बारी के। के हम जवान जी एंड जवानी जवानी से एक किस्सा याद आया आपको एक शेयर करता है बात तो बचपन में ऐसे सोचते थे भाई जवानी आएगी फुल एज मोस करेंगे घर खींचे में पैसा रखेंगे ये वो बाइक लेंगे ये लेकिन हकीकत में जवानी आई ना भाई करियर का टेंशन पैसे का प्रॉब्लम काम जॉब ट्रेन समाज में जाना समाज के बीच में रहना किचन, पैसा नहीं है भाई क्या आपको ये सारे प्रॉब्लम की वजह से होने के बावजूद भी हमें हंस के रहना पड़ता है समाज में हम तीनों की जो लाइफ है ना नहीं। अगर तेनी बिहाइंड स्टोरी ते सामभ ना भाई हकीकत है तो ते रो मन

तू इसे अपना लें आप लोग हमारे साथ हैं देखते रहना इन दिन कामयाबी हमें गले लगाएगी खुदा खुद कहेंगे कि ये तुम्हारा हक है इसे अपना लो इतनी मेहनत करेंगे और आप भी अगर किसी चीज़ में मेहनत कर रहे हो तो इतनी मेहनत कर दो भाई कामयाबी खुद कहनी चाहिए भाई गले लगा ले तो क्योंकि ये तेरा हक है हम गए जवानी से बात निकली थी तो बोल दी थोड़ा थक गए हैं कोई बात नहीं जवानी है ना सब कुछ चलता है काम करते रहेंगे आगे बढ़ते रहेंगे चलो जाते हैं ऑफिस पे गुड मॉर्निंग तो मैं आ गया हूँ अभी खावड़ी बहुत मोटी खावड़ी सब्सक्राइबर ने बोला था कि हमें रिलायंस मॉल जाना है तो क्या है उधर माला है लेकिन आप सबके लिए एक बेड न्यूज है रिलायंस मॉल अभी चालू ही नहीं हुआ रिलायंस मॉल कब चालू होगा क्या होगा वो मैं पूछ लेता हूँ अभी वहाँ जाके गेट पर लेकिन यहाँ सब बंद है अभी फ्लाईवुड लगे हुए हैं अभी स्टार्ट नहीं हुआ है तो जब भी स्टार्ट होगा तो मैं पूछ देता हूँ उधर और कहता हूँ कि रिलायंस मॉल कब चालू है अगर आपको वो देखना है मार्ट तो मैं आकर रिलायंस खावड़ी की बाजार है वहाँ ट्राई करूंगा वहाँ देख के आऊँगा जहाँ क्या माल है कि नहीं और ना आप जामनगर में तो भी जाऊँगा इस शाम को तो मैं आपको दिखाऊँगा जो आपने बताया है देखूंगा जरूर आपके लिए तो मैं खावड़ी की बाजार में भी घूमा क्योंकि खावड़ी बाजार में तो सिर्फ रिलायंस में माल मिलेगी जो मैंने पूछा अंदर जाके के रिलायंस मॉल पाचा कब आएगा क्योंकि वो थोड़ा इशू થઈ ગયો તો ને પડી ગયો તો ને એવું થઈ ગયા તો उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि भैया रिलायंस मॉल ही नहीं અને કબ આયગા ક્યારે આવશે કાઈ ખબર નથી તો જે લોકો અહીંયા રિલાયન્સ મોલ આવો માંગતા હતા એ લોકો ના આવે કે અહીંયા ધક્કો થશે કે રિલાયન્સ મોલ ही નથી તો કી જાઓ કે કા મે જામનગર મે જા રહા હું वहां पे काही જગ્યા बेस्ट है रमजान की खरीदारी माटे तो, तो मैं आपको दिखाऊंगा मेरे साथ

સાતસો આઈટમ મળી જશે અને મેં ઓનર વાત કરી લીધી તમે આવો ખરીદી કરો અને હજી બી તમારે એવું કઈ વિશ્યુ હોય કોમેન્ટ કરજો તો હું તમારા માટે બધી ધક્કા ખાવું છું ખાઈ લેજે મને કોઈ વાંધો નથી यहाँ आया देखा आप सब ने सबने अने अभी यहाँ से हम निकलेंगे हमारे घर जहाँ पुराना घर है टूर पड़ेगी ना अब सब, आप सब सबको तो जो पुराना है वो पहले लियो इन नए घर पे भी ले जाएंगे तो चलो पुराने घर पे तो मैं वहाँ आया हूँ हमारे पुराने घर जिसमें मैंने चौदह साल बिताए बचपन से यहाँ रह रहा था अभी पच्चीस चौबीस साल का हुआ हूँ आज मैंने दो दिन पहले घर छोड़ा है एंड नए घर पे गए वो आपको रमजान में देखा अने मैं पुराने घर की स्टार्टिंग कर देता हूँ इधर भाई का पार्किंग इधर बड़े भाई का पार्किंग ये हमारा कारपेट एरिया मतलब कि ये ग्राउंड हम क्या बोलते हैं इसको फरिया फरिया है इधर हमारा कूलर है ये क्या बोलते हैं इसको टाको है ये दूसरा पानी नहीं टाको इधर ये टॉयलेट वो बंद ही अच्छा है खोलना नहीं चाहिए उसको फिर ये हमारी छत लेकिन ये इस इसका फ़ायदा आपको बताता हूँ ये नड़िए वाले मकान का फ़ायदा क्या बता है बताया तुमने यहाँ तो हमारे कोई रिश्तेदार नहीं आ रहे क्योंकि ये एक ग्रांड चीज है इसके वजह से आपके रिश्तेदार कम आते रहेंगे अने भाई ये नड़िए के वजह से हमने बहुत सारे ताना से आज है गमे लगन में नवा कपड़ा पहने क्योंकि के जाने का नए बूट पहन के जाने का तो गमे इसकी शादी में जाते हैं ना भाई तो ताने मारते हैं कि जामनगर वाला तो अच्छा कपड़ा पहरे अच्छा बूट पहरे घर में अंधेड़ा फांसा खाता क्योंकि घर ही ऐसा है तो कोई भी बोलेगा ना भाई ऐसा है लेकिन उनको पता नहीं है दिल बहुत बड़ा है अने हम यहाँ रहते हैं तो से तो पी आगर है हमने वो सा लोगों पाए तो छत भी नहीं होती फिर भी वो रहते हैं अल्लाह के लाख सुख कर हमें इधर रखा है लेकिन आज तक एक भी पड़ोसी के घर में पांच रुपये की भी चीज हमने नहीं मांगी कम अल्ला के अल्लाह के फजलों कर हम है इधर रहते हैं खाते पीते ऐस मौज करते थे अने कोई ना पास मांगने नहीं जाते थे भाई तो हम हमारे हक्का खाते थे हक हक्का कमाते थे इधर रहते हैं दोनों भाई हैं मम्मी पापा पांच बहनें है इनशाला रमजान में आप सबकी मुलाकात कराऊंगा सबसे तो अभी मेरा घर का स्टार्टिंग कर ही हैं हमें पहले ये है हमारा बाथरूम पानी आवा ना हिसाब है ये दरवाजा टूट गया क्योंकि पानी है ना इधर लगी था तो ये पूरा पानी में डूब गया था अन्य ये हमारा बाथरूम है थोड़ा सा इधर इधर पानी का ये लेके नहीं गए क्योंकि वहाँ पे नवाली है इधर पानी का रखते थे पीने का ये हमारा घोड़ा इसे बोलते हैं सामान रखने का ये पापा की साइकिल क्योंकि पापा ने ले लिया न्यू बाइक मतलब कि एक गाड़ी ले ली है लेकिन लिए तो साइकिल को हमने रख दिया अंदर यहाँ पे छोटा सा किचन था इधर गैस रहता था इधर सारा सामान अने इधर पकाने का सब कुछ अने ये हमारा कान थी ऊपर हाई क्लास फर्स्ट क्लास छ थे ખાટલા રહેતા ઉપર અને હું થોડું બહારથી લુક દેખા ઘર કેસા લેખતા લેકિ અમારા નહીં થાય ઇધર બી આમ ભાડે રહેતા હતા લેકિન આજ એક બી ભાડા નહીં ચઢા ઈમાનદારી જીવતા હતા ભાઈ આપડે કોઈનું ખોટું કરવાનું થતું જ નથી क्योंकि हमारे हक रहने का है हक खाने का है नहीं, हक पीने का है तो ईमानदारी से रहते थे और अब यहाँ से हमने विदा ले ली है लेकिन इस घर को छोड़ ले वाले दिन हम मैं मम्मी पापा भाई बहन आज उड़ी पड़ोसी सब बद लोग जो रोता था मेरे खुद के आंसू में से आंसू आ रहे थे ऐसे में सोच रहा था कि भाई इतना छोटा सा घर है फिर भी छोड़ने में मुझे इतना अंदर से दिल रो रहा था क्योंकि इधर सबके साथ मनोबल मिल जाता है सबके साथ अच्छा मन हो जाता है फिर उसको छोड़ना थोड़ा डिफिकल्ट होता है लेकिन लड़कियाँ हक़ है आपको क्योंकि वो सब कुछ छोड़ के घर पर आती है हमारे घर आती है उसका सारा संसार छोड़ के है। हक है यार उनको भी लेकिन यहाँ से बाहर से आपको व्यू दिखा देता हूँ एक बार ये था हमारा पुराना मकान जहाँ हमने चौदह साल ईमानदारी से गुजर रहा है कोई भी ऐसे आजू बाजू में भी किसी को परेशानी नहीं थी सब भाईचारा ऑन टॉप था इधर यानी ये था हमारा पुराना घर नए घर के लिए वेट करो तो वो उसकी भी टूर कराऊंगा इन टाइम मिलेगा तब वहाँ <coughs> पे रमजान से ब्लॉगिंग रेगुलर चालू करेंगे तो तब तक लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करता रहियो रहो व्यू आता नहीं थी हम तो शेयर बेयर करो थोड़ा फैमिली ने हारे तो हम लोग ये ब्लॉग को इधर ही खत्म करते हैं एंड नेक्स्ट ब्लॉग के लिए रेडी रहना क्योंकि रमजान को दो ही दिन बाकी है। गुड बाय एंजॉय करो